48 hours Dima Hasao Bandh continued with observing Black Day, Haflong, January 26, at a time when the entire nation has been observing 69th Republic Day, but here in Dima Hasao, the people have observed as the Black Day and also hoisted the flag, black flag, at various places in Dima Hasao on Friday. There has been a 48 hours Dima Hasao Bandh call in protest against the unprovoked police firing on innocent protesters at Maibang on Thursday and demanding inquiry into the matter of police firing. A written statement from the Government of India on Nagalim issue in regards to satellite council, etc. Suspension of Dima Hasao Deputy Commissioner and the Superintendent of Police and adequate compensation to the injured person at a rate of 5 lakh each. The people of Dima Hasao, irrespective of caste, creed and religion, and given a 48 hours Dima Hasao bond from 5 a.m. of January 26 to 5 a.m. of January 28. Two among the injured protesters who were injured in police firing at Maibang during the 12 hours of Dima Hasao bond on Thursday succumbed to their injuries. Mitranjoy Dibrakete, who received a bullet injury on his chest, succumbed at landing at around 11:28 on Thursday night while he was being shipped to Guwahati. Robin Hakmosa, as a 27-year-old, who received bullet injury on his head, also succumbed to his injury at about 7:30 a.m. on Friday at GNRC Guwahati. At various places like Harangazo, Umrangso, Diungra, Mandardisa, Langting, Mahur, etc., a protest rally and also candlelight procession was organized. While at Haflong, thousands of people gathered at town committee fell to do honor martyr Mitranjoy Dibrakete, whose body is supposed to reach Haflong in a while. Additionally, in other districts like Kachar, Nogaon, Huzai, Karimganj, Karbi Anglong, also people offered condolences in honor of martyr Mitranjoy Dibrakete and Robin Akhmosa. Meanwhile, the government of Assam has constituted a high-level inquiry under B.B. Pyarilal, additional chief secretary, into the matter of police firing at Maibang on Thursday, during which 12 hours bond in Dima Hasao, wherein two protesters died and each other critically injured. Ex gratia of 5 lakh to the deceased, 1 lakh to critically injured, and 20,000 to the minor injured persons, and with a free medical treatment would be provided by the government. The report. लड़की का जान भी गया है और बहुत सारे लोगों का इंजर्ड हुआ है. इसलिए हम लोग यहाँ पे लांगटिंग में हजार हजार लोग जमा होके रिपब्लिक डे मनाने की बजाय हम लोग ब्लैक डे मनाया है आज. सरकार को ये संदेश देना चाहूँगा कि कल जो माइबांग में घटना हुआ है उसकी अगेंस्ट में कुछ एक्शन लेना चाहिए और हम का जो डीसी है उसको इमिडिएटली सस्पेंड करना चाहिए. हम लोग का जो शहीद हो गया कल उन लोग को रेस्पेक्ट नहीं दिया. सो आई थिंक कि अभी टाइम है रिटन स्टेटमेंट फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, गवर्नमेंट ऑफ असम. अभी हम लोग को ये रिटन में सब कुछ हम लोग को चाहिए एंड आफ्टर डेट जो भी डिस्कशन होगा जो भी होगा हम यही फैसला करेगा. एंड सबसे पहला बात यही है कि हम लोग का जो दो लड़का कल शहीद हो गया वो बहुत दुख का बात है. एंड स्पेशली जो डिप्टी कमिश्नर से शायद ऑर्डर दिया है ना, अंटिल एंड अनलेस जब तक डिप्टी कमिश्नर ऑर्डर नहीं देगा कोई का एक ट्रिगर भी प्रेस करने नहीं सकेगा, कोई का इतना भी दम नहीं होगा शायद. सो अभी उसको लिए डायरेक्ट इमीडिएट उसको अरेस्ट करो या तो फिर उसको सस्पेंड करो. तो भी हम लोग का जो दो बंदा शहीद हुआ है उनको रेस्पेक्ट होगा. ये हम लोग को रेस्पेक्ट चाहिए जैसे होने से भी हम लोग को बस अभी उसको इमीडिएट सस्पेंशन या फिर उसको इमीडिएट अरेस्ट करना जैसे भी होगा. तो मैदान में जो हमारा
हमारा डिमा हसाओ का जनरल पब्लिक वहाँ पे पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहा था, पीसफुली वहाँ पे प्रोग्राम चला रहा था। उस वक्त एक मौके पे डीसी ने डिमा हसाओ डीसी का जो डिमा हसाओ डीसी जो डेप्यूटी के हजार का वो वहाँ पे जाके फायरिंग ऑर्डर दिया। फायरिंग ऑर्डर देने के बाद दो आदमी मर गया हम लोग का डिमा हसाओ का जनरल पब्लिक, जिसकी वजह से आज हम डिमांड करता है हमें जस्टिस चाहिए और वी वांट बाय एनी हाउ अभी का जो डीसी है डेप्यूटी हजारिका ही मस्ट बी। हम लोग आज यहाँ इसलिए जमा हुआ हरंगा चौक पे क्योंकि कल जो हमारा जो भाई हमारा जो ब्रदर है उसका ऊपर में हमारा डिस्ट्रिक्ट का जो अथॉरिटीज है उन लोगों ने पुलिस प्रशासन के जरिए ओपन फायरिंग किया है, तो जिसमें से बहुत सारे लोग इंजर्ड हुआ है और दो लोग अपनी जान खोए हैं, तो उसका अगेंस्ट में हम लोग आज ब्लैक डे मना रहा है। क्योंकि ब्लैक डे हम लोग इसलिए आज का दिन में तो शायद हम लोगों को ये मनाना नहीं चाहिए था, लेकिन क्या करें, हमारा मजबूरी है किसी की, क्योंकि हम असम के साथ एक साथ जो काफ़ी दिनों से काफ़ी सालों से हम इंडिया में रहते हुए असम के साथ हमने रहा है, लेकिन इस बार जो जगदम्बा मॉल ने जिस तरह का स्टेटमेंट दिया है, जो ड्राफ्ट अकॉर्ड जो पब्लिश किया है, उसमें से हम लोगों को थोड़ा दिल में चोट लगा क्योंकि नागालैंड का जो डिमांड है शायद वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट उन्होंने हम लोगों के बिना पूछे अपना एग्रीमेंट फुलफिल किया है, तो उसका प्रोटेस्ट करने के लिए हम लोगों को एक आश्वासन चाहिए था, जो असम गवर्नमेंट हम लोग को काफ़ी दिनों से हम लोग डिमांड करते हुए भी नहीं दे रहा था, जो रिटर्न में जो मतलब, तो इसलिए हम लोग कल माइबांग में जो प्रोटेस्ट किया हमारा भाई लोगों ने सभी ने मिलकर, हमारा जो पीपल्स ऑफ डिमा हसाओ सभी ने मिलकर, तो उसमें जिस तरह का ओपन फायरिंग करके जिस तरह का इंजर्ड किया लोगों को, जिस तरह का मतलब जिस तरह का तकलीफ दिया है, तो उसके अगेंस्ट में हम आज का दिन में मतलब इस तरह का ब्लैक डे मतलब ऑर्गेनाइज किया है, उनका जो वहाँ इंजर्ड हुआ है, जो अपना जान खोए है, उसके लिए हम लोग आज ब्लैक डे रिपब्लिक डे। देखिए हम भी इंडियन है, हम रेस्पेक्ट करते हैं हमारा इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो अंदर में जो इस तरह का रिपब्लिक डे जो नियम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसका उल्लंघन करते हैं, लेकिन हम इंडियन होते हुए भी हमारा आज इंडियन होते हुए भी हम आज इंडिया के अंदर में बैठ के और हम आज मतलब अपना डिमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट के लिए हमारा जो डिस्ट्रिक्ट के लिए हम लोग आज फाइट करना पड़ता है। क्योंकि देखिए अभी कल जो इंसिडेंट हुआ इसमें तो हम असम के साथ एक साथ हम लोग मतलब शांतिपूर्ण मतलब बैठने का सोच रहा था, लेकिन नागालैंड का जो इश्यूज लेके यहाँ कल जिस तरह से अटैक हुआ हमारा ऊपर में, जैसे लगता है कि हम लोग मतलब असम का नहीं है, मतलब हम लोग नागालैंड से असम को अटैक करने के लिए आए हैं। तो यही बात है कि हम रेस्पेक्ट करते हैं, हम इज्जत करते हैं कि हम भी इंडियन हैं, हमारा जो नेशनल फ्लैग है हम उसको ऑब्वियसली होस्टिंग करना चाहिए, लेकिन कल जिस तरह का इंसिडेंट हुआ उसे देख डिमा हसाओ गोटे परिस्थिति लै पे आज विभिन्न दल संगठन आम मीटिंग करूँ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मैं और कौनसिल, तो सबे मिली पे पब्लिकर जीखिन ग्रीवियंस आसे आम शुनिलु और कईटाम दबी कारण आज 48 आवर्स बंद दिशे, तो इतिम्य गवर्नमेंटर तरफ पॉजिटिव रिस्पांस तो जी आसे मैं जाना दीसूँ और घटना तो जी जो कल फायरिंग घटना हल ये तो बहुत अनफर्चुनेट है, दोनों युवक मृत्यु हुआ तो आम सबे दुखित और इतिम्य गवर्नमेंटे तो हाई लेवल इनकुआरी दी से और इनकुआरी भित्तित जीखिनि यदि कारबार लैब्स ऊल्ते ऊपर एक्शन लो ये तो पब्लिकक बुझा दीसूँ और इतना आम रिक्वेस्ट कर कि केले बहुत मानू जो स्टैंडर्ड हो जाए बेलेक् डिस्ट्रिक्टर जी पेसेंजर बिलाक आसे, तो पीसफुल यार ऊल्ह स्वार्थ प्लस डिस्ट्रिक्ट एक नार्मेल सी आह तार कारण बंद तो विड्रा कर सबे मिली अनुरोध जानसोलोक अलग पीछे जानव बोली कैसे यू जी घटना हो गल जो कल अनफर्चुनेट तो है और जीखिनि तक आसे एक ट्रेन आसे ट्रेन स्टैंडर्ड हो आसे ट्रेन प्राय 800 मान पेसेंजर आसे और ट्रेनर तलत तेल गिराई दिले जुई लगवा निचि परिस्थिति तो हेतु चाह पे तक थका ड्यूटी मजिस्ट्रेट और पुलिस जी डिसीजन लोले डिसीजन आन स्पॉट डिसीजन तार ऊपर एतिया मैं कमेंट करा अवस्था ना अनलेस देयर इज इनक्वायरी इनक्वायरी हमें गोटे पक्षबाक ऊल्बा गम पा जा फायरिंग जस्टिफाई आसे एक्सेस फोर्स यूज कर गवर्नमेंट तरफ कईटाम स्टेप लैसे और एक्सक्रेसिया डिमांड दी आसे अलरेडी गवर्नमेंटे मानि लैसे बंद बोली तो आसिले किंतु जिमानखिनि आमी गम पाइसलु नॉर्मल बंद होले तात रेल ब्लॉकेट नकरे
रेल ब्लॉकेड होले स्पेसिफिकली कोई रेल ब्लॉकेड बोली तो जुआ काली रेल ब्लॉकेड होबो बोली तने का कारो परा तने को आहा ना छले जे रेल ब्लॉकेड करबो जनरल बंद हिसाबे सबे गम पाइसिले सुरांगसुआ का मतलब बंद होले तने को इंसिडेंट रूल आउट करबो परा ना जाए तो जनरल इन्फॉर्मेशन तो थाके कि तने का आंदोलन थाकिले जिकोन उठाय तेटा घटना के बाटा होई जाबो पारे किंतु दिमा साहब जे वाफ डिस्ट्रिक्ट आरो तात बहुत ठाईत सिक्योरिटी अरेंजमेंट जिमान करबोलगे आसिले माइबंग तो आसिले सिक्योरिटी नथका न होय आरो तात यथेष्ट हमर लेके चलिले गुटे प्रोसेस तो राती पापा आरंभ करी आबेली हे गोई पलाई तो फाइनली फोर्स जो फायरिंग होल तो एतु न होय जे इमीडिएट घटना तो होइबोल सबर नाले जते तो आसिले आरो हैंडल करबोलै तात एसडीओ सिविल आसे एसडीपीओ आसे आरंभनी पर आसे तापिस डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसपी निजे आसे तेनलोकर प्रेजेंसत जी होइसे तो एतु माने हेतुए होय कि तेनलोकर डिसीजन जी आसे दैट विल बी इंक्वायर्ड इनटू एतु एटा वैलिड पॉइंट आरो इंक्वायरी जी हो तात हेतु एस्पेक्ट जी आसे एतु एक जीखिनि तथ्य आमी एतिया लगे पाइसो मतलब ऑन स्पॉट तात डीसीएसपी आसिले आरो तात गोय प्लाई जी आमी पालो जे डीसीएसपी जुआ लगे लगे बहुत हाई इंटेंसिटी स्टोन पेल्टिंग तात आरंभ होल जत ड्यूटी मजिस्ट्रेट पुलिस ऑफिसर सीनियर आरो पुलिस जवान हकल इंजर्ड होल तार कारणे क्राउड तो डिस्पर्स करबो लई आरो रेलवे प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन पुलिस प्रोटेक्शन हेबला कर कारणे तोन लगे फोर्स यूज करिले ए गुटे कथा तो खै तदंतत उलाबो तदंतत गुटे उलाबो कि एतो अवॉइड करबो परा गोले हेतेन ने कि কেলে আৰু দুই তিনি ঘণ্টাই আৰু আছিলে হাতত তো সেইটো পাৰ কৰাব পৰা গ'লে হেঁতেন নেকি এই গোটেইখিনি কথাটো ইনভেষ্টিগেট কৰা এই তাত আছে পষ্ট মৰ্টমত ওলাব বস্তুটো কি কিমান ৰেঞ্জৰ পৰা হিট হৈছে আৰু কি পৰিস্থিতিত কেনেকৈ গুলি লাগিছে এই গোটেই ডিটেইল ইনকোৱাৰি কভাৰ কৰা হ'ব তেওঁলোকে অন স্পট যি ডিচিজন তেওঁলোকে ল'লে টু দ্য বেষ্ট অফ দেয়াৰ নলেজ এণ্ড এক্সপেৰিয়েঞ্চ তেওঁলোকে লৈছে আৰু তাৰপিছত ঘটনাটো ছাবছিকুৱেণ্টলি হ'ল তো এট দিছ মোমেণ্ট কমেণ্ট কৰাত উচিত নহ'ব ইনকোৱাৰী হ'ব দিয়ক ইনকোৱাৰী তোলাব কথা হ'ব ঠিক আছে
Violent, Hojua, Karne, Karibilako, Yanton, Koribola, Bebostal, Bakhti.